देवा, हमारे लफड़े की वजह से बेचारी लड़की फंस गई रे देवा। ट्रेन में खाने के लिए कुछ लेना पड़ेगा। उसका बाप भी अपाहिज है। क्या कर दिया हम लोगों ने। पीने के लिए पानी की बोतल भी चाहिए। ये बहुत गलत हुआ रे देवा, बहुत गलत हुआ। अरे जल्दी चलो यार, ट्रेन छूट जाएगी। साला आदमी है कि दगड़ है रे तू। वो लड़की को बेचारी को गुंडा उठा के लेके गए, पर ये साला मुंह छुपा के भागने की बात करता है। अरे मैं कहीं जा नहीं रहा हूँ, मैं इधर ही हूँ। तुम लोगों की जाने की बात कर रहा हूँ मैं। ये राजू, क्या बोला रे तू? साला जुआ खेला मैं, दाव पे लगी वो लड़की। तुम लोगों को मैं ही रोड पे लाया। अभी जो कुछ करना मेरे को करना है। तुम लोग जाओ, ट्रेन पकड़ो, यहाँ खत्म।